देखते हैं कौन से क्रिकेटर के कार इस बर्गर के ऊपर से फिनिश लाइन तक पहुंचता है। केएल राहुल, एमएस धोनी, रविंद्र जडेजा, हार्दिक पांड्या, विराट कोहली के कार देखने से पहले अगर आप भी विराट कोहली के फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फेवरेट प्लेयर का नाम जरूर लिख देना कमेंट में। विराट कोहली,